A very warm good evening to one and all present here. I hope I am audible to everyone. Thank you so much. This is truly my honor and privilege to be here in front of all of you wonderful participants at Pataliputra Sahodari School Complex. As I start, I can see close to 1700 people having joined in, and I am very, very happy to have been here amongst all of you. So let us begin today's session with a very short prayer, and then we shall continue. Before I begin, I would like to thank Sri Rajiv Ranjan Sinha sir of Pataliputra Sahodari School Complex for inviting me and giving me the opportunity to connect with all of you brilliant educators, as well as Insha Rehman ma'am, who's been a wonderful host for me at Pataliputra Sahodari School Complex. Thank you very much, ma'am. It is also my honor and privilege to thank Sri Tarun Kumar sir, Joint Secretary and former head CBSE Center of Excellence Patna, who connected us together, and miles away sitting here, I am still with you at Pataliputra Sahodari School Complex. Thank you one and all, and to all of you dear participants who've joined in, who are still on the way home probably, but are a part of this training. So welcome on behalf of Pataliputra Sahodari School Complex. So I'm keeping this prayer on, and let's pray together. I will keep the prayer short. Itni shakti hame den data, man ka vishwas kamzor hona. Itni shakti hame. विश्वास कमजोर होना हम चले एक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना इतनी शक्ति हमें दे दाता मन का विश्वास कमजोर We shall move further.
And just give me a moment for that, that it needs to be readjusted. I shall stop sharing it and move down. But thank you for joining me in the prayer. You were very brilliant. I appreciate the fact that you did not waste any time in the prayer. You've been a wonderful audience. And thank you for having introduced yourselves. We are close to 2,000 participants now. And I request you, I will give you a chance to write in the chat box. Just do not keep introducing yourself. I will give you ample time to write in the chat box. I have special questions for you. So just don't waste time introducing yourself. That's my brief introduction. You need to know who I am, who your resource person for the day is. So that is myself, PGT History, HOD Social Science, Innovation Ambassador, and School Training Nodal Coordinator, Gopi Birla Memorial School, Mumbai. Master Trainer and Resource Person, CBSC. And of course, our topic today is art integration across the curriculum. So there has been this very, very famous Chinese proverb, tell me and I forget, show me and I may remember, involve me and I will understand. With this Chinese proverb, we are able to understand that the child needs to be involved in the education process, in his or her own journey of education. It's only when you involve the child will the child take the step forward. Even Gurudev Rabindranath Tagore has given us this very same point of view, that the problem is not how to wipe out all differences, but how to unite all differences intact. So when we look at the role of a teacher in student engagement, we always feel ki the grass on the other side is green. Is side nahi, us taraf zyada achcha hai. Chanda ji, my voice is loud and clear. PSSC, main nahi sunai de rahi hun kya aap logon ko? Anyone at Patliputra Sahoday who's manning this session today? Thank you, Prasenjit ji, for telling me I'm audible, and to all of you who are all saying I am audible, thank you very much, because I see a few people writing I'm inaudible. You are audible, ma'am. Thank you, ma'am. So, the role of a teacher in student engagement is very, very important. And when you look down also, hum jo bol rahe na ki grass on the other side is not green. घास तो वही अच्छी होती है जहां आप पानी डालोगे, वही ग्रीन होगी, पानी नहीं डालोगे तो ग्रीन कहाँ से होगी. सो दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. एक टीचर ही बच्चों का भविष्य सुधारेगा. जितना पानी बच्चे के बेटरमेंट में टीचर डालेगा, वही उतना ही बच्चा बेटर हो जाएगा. सो स्टूडेंट्स बेनिफिट from an approach to education that engages all their senses. So art integration mein hum unka pura indriyon ka vikas bhi karwate hain, jaise seeing, hearing, smell, taste, touch, in sab cheezon ka bhi hum vikas art integration dwara karwate hain. तो इस मॉड्यूल के हमारे ऑब्जेक्टिव्स क्या है? लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स, अंडरस्टैंडिंग आर्ट्स एज अ पेडागॉजिकल टूल एंड इट्स इंपैक्ट ऑन द होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ द चाइल्ड, फेमिलियरिटी विद आर्ट एक्सपीरियंसेस एज अ मीडियम ऑफ क्रिएटिव सेल्फ एक्सप्रेशन एंड स्किल ऑफ प्लानिंग एंड ऑर्गेनाइजिंग एज अप्रोप्रिएट आर्ट एक्सपीरियंसेस
to make learning of different subjects very, very appealing to the student. So there are three types of arts in education: arts as a curriculum, art integrated curriculum, and art enhanced curriculum. And there are five ways in which art improves the performance of the students in a school. Number one, teaching the whole child. So arts encourage an improved understanding of self and bring about a greater sense of confidence among students. Plus, arts bring about a growth mindset. So by learning about arts, students can develop a range of essential skills. So there are more practical subjects like science or math, but arts require students to be emotionally involved. Then the cognitive approach also improves, because evidence has shown that learning music is just not about learning the notes. It helps to improve verbal memory, reading ability, executive functions. It also brings about foreign language fluency. So as teachers, we need to put in that extra effort and bring about a change in our teaching learning processes. Arts also brings in improved communication. Communication skill, which is one of the 21st century important skills, is indispensable at the core of humanity. Students can learn a variety of powerful communication skills by studying arts. Plus, finally, a deeper cultural understanding and a greater awareness of self comes in with art education. Art integration also has a very positive impact on the child. So culture cannot exist without art. And that is why the most important gift a teacher can give the students is appreciation of art, understanding of art, as well as the ability to create art themselves. So when we are talking about art, what is art? Art is a universal form of communication and creative expression. It is often a language that expresses our experiences and perceptions of the world around us in a varied form. Art can be classified into two broad categories: visual art and performing art. And now in the chat box, I want you to write the names of the visual arts. I don't want your school name and ID. I want the name of visual art. Painting, Monica Menon. Good. So I'm only going to call out the correct answers. Photos, PPT. Quite a few of you seem to be confused in visual and performing arts. So let's take a quick look at the visual and performing arts. Visual arts are art forms that create works that are primarily visual in nature. Aap unko dekh sakte hain. For example, drawing, painting, sculpture, printmaking, design, craft, photography, etc. Aap in cheezon ko dekh pa rahe hain. So this is an example of visual art. It is called perspective painting.
This is done in grade 7 in my school. This is what we have in front of us, a beautiful 3D painting of Mona Lisa with her smile. That's the Lego toy shop. What does this picture tell you? आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं. तो ये जो चित्र आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, डाइवर्सिटी ऑफ द माइंड, चाबी, ओके, ओपन माइंडेडनेस, एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल, लेट्स क्लैप फॉर यू. इट शोज क्राफ्ट, इट शोज अ डाइवर्जेंट थॉट प्रोसेस. लुक एट दीज, दीज आर ऑल फ्रॉम द लेगो टॉयज शॉप एट यूएस. सो you can also go there and pose for yourself and you will definitely get something like this for you. Performing arts are the basic arts or skills that require a public performance on stage. So they are like acting, singing, dancing, etc. Performing arts can be performed at the opera house. They can be performed in theaters. It could be a mime, a spoken word, a recitation, public speaking, etc. This is a pantomime. What then is art integrated learning? Art when integrated with our regular subjects in the curriculum becomes a medium of teaching learning process. Different concepts can be grasped in a joyful manner by the students. So how do we integrate art and with which subjects? You can see here on screen, we are integrating art with math, science, foreign languages, native language, history, geography, social science, art, etc. And why do we need art integration? We want to reduce the stress that the students are facing. We want to make curriculum joyful. We want to them to step out of the physical and the other skills like the cognitive, affective and psychomotor skills. We want to enhance a lot of things in the students. We want them to become more and more sociable. So art is a very powerful medium of expression. So then there is a very important question. The teacher always keeps talking about student engagement. So what does this word student engagement mean to you? Yes, Madhu, involving them in activities. Absolutely, we are trying to involve them, we are trying to make use of them, we are trying to develop inquiry based learning and art education within the minds of students. So the child sitting on the other side standing there says she keeps talking about engagement, but I'm too young to get married. So obviously when we say student engagement, we are not getting them married, we are involving them. Very good.
So here you can see the objectives of student engagement. We're trying to maximize learning in the classroom, develop healthy learning environment in the classroom, promote meaningful learning, avoid monotonous boredom and laziness, passive learning, avoid environment in the classroom which may be dirty or conducive to infections. And then you prepare an alert, active and smart global students who think critically, minutely and rationally. No change will come in a day. You have to work towards achieving the change. The student engagement in particular is the production and motivation of active learning. It is a product rather than the sum, because it will not occur if either element is missing. So let us now take a quick look at integrating arts with core subjects. And now let me check how many English teachers are here. Put E in the chat box if you're an English teacher. All right, thank you. I can see a whole lot of English teachers. So for you only, I have this particular slide. Making puppets, masks, costumes for characters is all art. Drawing and painting scenes or characters is art. Creating clay models or constructions of buildings and environment is again art. Making props from recycled material is also considered art. There's an exhaustive list of art integration and the kind of things we can do. You create a collage, you weave, you use drama, role play, music, convert a chapter into a dialogue, use a role play technique. You use questions to promote lower order questions. You need higher order questions for lower order questions. So now we're going to look at some of the figures of speech, and English teachers will definitely answer. We will deal with similes and metaphors. The slices of bread jumped out of the toaster, suddenly scaring me. English teachers, iska uttar de, kaun si figure of speech hai? So there is Bishaka who says this is personification. And she is right. Let's clap for her. Then there is a hue and cry over the exam room, where we say this was large and big and that's why I have booked it. And the others are feeling sad about it, right? I hope you are viewing the PPT properly and trying to understand it. I've tried to consolidate maximum data. You're as skinny as a rail and you're a mountain. Rail ki patri jitne patle ho. Aur pahar jitne uche. Perfect simile and metaphor. Very good. Mountain wale mein like shabd ka prayog nahi hua hai. So mountain wala metaphor hai, pehla wala simile hai.
when we talk about creative writing in languages, we can include art. कैसे? डिस्क्रिप्टिव राइटिंग में देखिए, आपने एक चित्र दे दिया और बता दिया बच्चों को कि इस चित्र पर एक निबंध लिखें. तो डिस्क्रिप्शन लिखेंगे बच्चे, कैसे घर लाल बना है, कैसे आसपास खेत खलियान है, नदी है, फूल है, पहाड़ है, हंस है. इन सारी चीजों का प्रयोग बच्चे करेंगे, डिस्क्राइब करेंगे, डिस्क्रिप्टिव ऐसे हो जाएगा ऑब्जर्वेशन से. स्टोरी राइटिंग में हम क्या कर सकते हैं? चलिए हिंदी के अध्यापक इन स्टोरीज का बताएं मुझे. ये देखिए, ये वाला मुहावरा बताइए मुझे. एक भैंस है, एक दूध वाला है. ये कौन सी स्टोरी है? हिंदी वाले बताएं. पिक्चर का डिस्क्रिप्शन है. और ये देखा है पेड़ का खजाना, चूहा और पर्वत, जादुई नदी. इन सब चीजों को एक अध्यापक हिंदी में बता सकता है, इनकी कहानियां बता सकता है, चित्र का डिस्क्रिप्शन करवा सकता है. फिर ये मुहावरे देखें. पहला वाला है 9-2-11 होना. उसका मतलब क्या होता है? भाग जाना. परफेक्ट, तालियां आपके लिए. फिर ये देखिए दूसरा चित्र, नाक कटाना. इंसल्ट करवाना. वेरी गुड, तालियां हो जाए आपके लिए. अब तीसरा चित्र देखिए, ये साइकिल वाला, हवा से बातें करना. तेज चलना, एब्सोल्युटली स्पीड लिमिट का पालन नहीं करना. ये देखिए, जिसकी लाठी उसकी भैंस. मतलब शक्तिशाली इंसान की विजय होती है. धोबी का कुत्ता, न घर का न घाट का. इसका मतलब क्या होगा? कहीं का ना रहना. वेरी गुड. हिंदी मुहावरे देखिए, भैंस के आगे बीन बजाना. हमने चित्र दिखा दिया, बच्चे को मुहावरा दे दिया, अर्थ बता दिया, मूर्ख व्यक्ति को ज्ञान की बातें समझाना. और इसी चित्र को देखकर हम डिस्क्रिप्टिव राइटिंग करवा सकते हैं, हम वाक्य रचनाएं करवा सकते हैं. अब ये बताएं मुझे, सारी अध्यापक इस पर इन मुहावरों को बताएं. हम पहले पहले वाले मुहावरे पर ध्यान देंगे. एक शेर, दूसरा सवा शेर. कॉन्ग्रेचुलेशंस. एक शेर, दूसरा सवा शेर. अब ये क अक्षर देखो, क अक्षर वाला करो. काला अक्षर भैंस बराबर, तालियां आपके लिए.
अब ये देखो बंदर मंकी बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। कॉन्ग्रेचुलेशंस, बड़े होशियार हैं आप लोग तो। और ये चौथा देखो ऊंट, ऊंट के मुंह में जीरा। वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशंस, बिल्कुल सही जा रहे हो आप लोग। अब देखो ये मैथमेटिक्स करते हैं हम। चलिए मैथमेटिक्स वालों को देखते हैं आर्ट इंटीग्रेट कैसे करवा सकते हैं गणित विषय में। हम लोग सर्कुलर डिजाइन्स, पैटर्न्स, मंडला आर्ट ये सब करवा सकते हैं। तो मैथ्स एक्टिविटी में, मैथ लैब में ये सारे काम भी हम करवा सकते हैं। ज्योमेट्रिकल डिजाइन्स, मैथ्स की सब्जेक्ट एनरिचमेंट एक्टिविटी देखिए। फ्रैक्शंस को हम कितना पार्ट शेड करेंगे फ्रैक्शंस बताने के लिए, डेसिमल्स के लिए। फिर गणपति बनाना हो तो हम कितने स्क्वायर, कितने सर्कल, कितने स्टार, कितने और शेप्स लेकर बनाएंगे। यस, रेशियो में भी हम कर सकते हैं, रंगोली बना सकते हैं शेप्स से। वेरी गुड। फिर ये देखिए हम लोग सारे फिगर्स बता सकते हैं बच्चों को। सिलेंडर, पिरामिड, स्क्वायर बेस पिरामिड, क्यूब, ट्रायंगल, क्यूबॉइड, कोन, ये सारे हमने आर्ट से बनाए हैं। सिमेट्री देखो, बटरफ्लाई का चित्रण दोनों साइड से हमने सेम कर दिया है, ये आर्ट वर्क है। ग्राफ पेपर पर भी हम आर्ट करते हैं। जो लोग एम्ब्रॉयडरी वाले हैं, जो एम्ब्रॉयडरी करवाते हैं, उनको ये ज्यादा पता होता है कि वार्ली पेंटिंग भी बिल्कुल मैथमेटिकल हिसाब से चलता है। पर जो एम्ब्रॉयडरी करते हैं वो भी जानते हैं कि एम्ब्रॉयडरी के सारे ग्राफ पेपर पर आते हैं ऐसे चित्र, और हम उसमें से स्टिचेस काउंट करके बनाते हैं। फिर ये देखिए एल्गोरिदमिक फ्रैक्टल आर्ट, जो लॉग बुक मिलती है ना मैथमेटिक्स में, एल्गोरिदम लेके करते हैं। किसी ने क्रॉस स्टिच का, निटिंग का परफेक्ट उदाहरण भी दे रहे हो आप लोग मुझे। और ये देखो एल्गोरिदम से हम आर्ट बनाते हैं। ये सारे चित्र हमारी स्कूल में बने हुए हैं। फिर मैथ्स के लिए अगर आपको चाहिए तो आप कौन सी वेबसाइट पर जा सकते हैं। एक छोटा सा उदाहरण मैंने लगाया है, बाज मैथ, मैथ इज फन, ड्रीम बॉक्स, मैथ प्लेग्राउंड, मैथ वे, कूल मैथ फॉर किड्स, फर्स्ट इन मैथ, मैथ फोरम, इल्यूमिनेशन, अब्सर्ड मैथ। इन सारी वेबसाइट्स को आप ध्यान में रख सकते हैं। फिर जैसे हमने सोचा हम हिस्ट्री में क्या करेंगे, हिस्ट्री को कैसे इंटीग्रेट करेंगे, तो हिस्ट्री तो सबसे आसान है इंटीग्रेट करना। देखिए तुरंत एक कोलाज बन जाएगा जिस टॉपिक पे हमें करना है। कोई भी टॉपिक ले लीजिए, एक कोलाज बन जाएगा। फिर हम क्ले मॉडलिंग करवा सकते हैं। इतिहास में हम बहुत स्टैंडर्ड में पढ़ाते हैं, अशोकन कॉइन्स, गुप्ता कॉइन्स, कुशाना कॉइन्स, रोमन कॉइन्स, मेसोपोटेमियन कॉइन्स, इंडस वैली कॉइन्स एंड सील्स, तो बच्चों से हम बनवा भी पाते हैं। फिर जिस टाइम से कोरोना निकला था तो लॉकडाउन में बहुत सारे इंटरनेशनल म्यूजियम्स ने, अंतरराष्ट्रीय म्यूजियम्स ने, अंतरराष्ट्रीय वस्तु संग्रहालयों ने वर्चुअल म्यूजियम टूर का ऑप्शन रख लिया। तो वर्चुअल म्यूजियम टूर से हम उनको वर्चुअली अपने घर बैठ के म्यूजियम की टूर करवा सकते थे, या हम बच्चों से भी म्यूजियम का गैलरी वॉक करवा सकते थे। सो वी हैव दिस ऑप्शन विद अस ओपन।
फिर जैसे हमारे पास बहुत सारी ब्लू पॉटरी आजकल अवेलेबल है, वैसे ही हम बच्चों से अलग अलग सिविलाइजेशंस की पॉटरी के बारे में बात करवा सकते हैं, बोल सकते हैं कि आप ले आइए क्लास में, डेकोरेट कीजिए। जब हम भूगोल की बात करते हैं, ज्योग्राफी की, तो ज्योग्राफी को तो सबसे आसानी से हम आर्ट इंटीग्रेट करवा सकते हैं। कैसे? अब जैसे हम रेन फॉरेस्ट की बात करें मिडिल स्कूल में, तो रेन फॉरेस्ट है तो अमेजॉन रेन फॉरेस्ट कैसे होता है? अमेजॉन रिवर बेसिन पे उसका एक पोस्टर बना दीजिए या एक ब्रोशर बना दीजिए, उसमें कौन सी चीजें मिलती है, उसका क्लाइमेट कैसा है, कब बेस्ट सीजन है, मैप करवा सकते हैं, वहाँ के प्राणी कौन से हैं, तो ऐसा एक पूरा ब्रोशर भी बनवा सकते हैं। हम ओरिगामी भी करवा लेते हैं, तो एंडेंजर्ड एनिमल्स को सब पेपर आर्ट, पेपर फोल्ड कर करके हम ये करवा रहे हैं। तो कौन से एनिमल्स थ्रेटेंड है, कौन से बर्ड्स थ्रेटेंड है, क्या बच्चे पेपर फोल्ड करके ये बना सकते हैं? बिल्कुल आसान है। फिर जो लेगो टॉयज की शॉप मैंने आपको पहले भी दिखाई थी, तो लेगो टॉयज में भी बहुत सी ऐसे टॉयज अवेलेबल है जो ज्योग्राफिकली मैप बनवा सकते हो आप बच्चों से, तो मैप बनवा कर उसकी जगह बनवा सकते हो, कॉन्टूर लाइंस बनवा सकते हो, हाइट, अबव सी लेवल, सिविलाइजेशन, सेटलमेंट, रिवर वैलीज, सब करवा सकते हो आप। फिर ये एक ग्लोब है जहां पर आप ग्रेविटी डिस्टरबेंस देख सकते हैं, एक 3D ग्लोब बनवा लिया। और ऐसी चीजें तो हम अपने पिंग पोंग बॉल या क्रिकेट बॉल या रबर बॉल पर भी बनवा सकते हैं। फिर डिजास्टर्स जो आते हैं, नेचुरल डिजास्टर्स, उनके पोस्टर्स बनवा लो, फ्लड, ड्राउट, फायर, अर्थक्वेक, हरिकेन, सुनामी। मैप की सिंबल्स आप बिल्कुल अच्छे से आर्ट इंटीग्रेट करवा सकते हो, अलग अलग सिंबल बना दिए मैप के लिए। तो ज्योग्राफी के लिए भी बड़े अच्छे अच्छे ऐप्स अवेलेबल होते हैं, जैसे यहाँ बता दिया आपको बेस्ट ज्योग्राफी ऐप्स, आप ऐप स्टोर में जाइए, ज्योग्राफी के बड़े ऐप मिल जाएंगे आपको। फिर हम लिए ऐसे विजुअलाइजेशन भी करवा सकते हैं ग्राफ दिखाकर, आजकल कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन का भी जमाना है, 50% कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन हो रहा है, असेसमेंट हो रहा है, तो हम ऐसे ऐसे ग्राफ दे सकते हैं और बच्चों को प्रश्न पूछ के अंडरस्टैंडिंग नाप सकते हैं, बच्चों की एनालाइज करवा सकते हैं। देन हम पेंटिंग भी दिखा सकते हैं, वी कैन आस्क स्टूडेंट्स टू इंटरप्रेट पेंटिंग्स ऑफ हिस्टोरिकल इवेंट्स, और हमें समझ में आएगा कि बच्चा क्या समझा। देन लुक एट दिस कल्चरल आर्टिफैक्ट्स, आज हमने इंडस वैली सिखा दिया या कोई और चीज सिखा दी, तो बच्चों को बोल दिया आप अपने घर से उस टाइम की आर्टिफैक्ट लाइए जो आपके पास है, और हम केस स्टडी से या इन टूल से हमें क्या पता चलता है उस सिविलाइजेशन का। फिर जैसे पीस पोस्टर्स हैं, तो शांति कैसे बनाए रखे, तो ये तो बड़े बड़े म्यूरल है जो ऊपर से नीचे 6-6 फिट के हैं, पर ये बच्चों के चेहरे पर खुशी देखिए बनाते हुए, और ये तो सारे हमारी स्कूल में बने भी हैं और लगे भी हैं। देन हिस्टोरिकल फिक्शन, क्रिएटिव राइटिंग, आप बच्चों से पूरी मैगजीन न्यूज़लेटर बनवा सकते हैं बेस्ड ऑन इवेंट्स, सोशल इश्यूज के बारे में आप पूरा एक स्क्रैप बुक बनवा सकते हैं।
बच्चे रोल प्ले भी करते हैं और रोल प्ले में काफी सारी इनएक्टिंग हो जाती है, तो ये भी एक बड़ा अच्छा तरीका है गांधी और अलग अलग फ्रीडम फाइटर्स को लेकर। आप ऐसे कल्चरल शो भी करवा सकते हैं अलग अलग स्टेट्स को इंटीग्रेट करके, जैसे हम लोग एक भारत श्रेष्ठ भारत के लिए, अब मेरा स्टेट महाराष्ट्र है तो पहले हमारा पार्टनर स्टेट उड़ीसा होता था, तो ये उड़ीसा वाले डांसेस देख रहे हो आप, बीच में कहीं गुजरात के देख रहे हो, राजस्थान के देख रहे हो। आजकल हमारा स्टेट पार्टनर स्टेट है सिक्किम, तो सिक्किम का थंका पेंटिंग भी बड़ा अच्छा है, तो थंका पेंटिंग ऑफ सिक्किम एंड कंपैरिजन ऑफ वारली आर्ट ऑफ महाराष्ट्र, ये भी करवा सकते हैं। और हमारे स्टूडेंट्स के द्वारा किया हुआ आर्ट वर्क आप देख सकते हैं, ये सारे पोस्टर स्कूल में बने हैं, या मॉन्यूमेंट्स के बारे में इन लोगों ने एक न्यूज़लेटर बनाया था बच्चों ने, और हिस्टोरिकल न्यूज़लेटर, तो इन लोगों ने ऐसे ऐसे स्कल्पचर्स मॉन्यूमेंट्स इन सब पर कुछ कुछ लिखा था। सो व्हेन वी टॉक अबाउट लर्निंग बाय डूइंग, आप देख सकते हैं अब बच्चे सील बना रहे हैं, ये मेसोपोटामियन सील बना रहे हैं पहले चित्र में, और ये जैसे सबके प्यारे प्यारे फेवरेट कैरेक्टर्स होते हैं, स्पाइडरमैन, सुपरमैन, बैटमैन, ही मैन, नॉडी, तो ये सारे कैरेक्टर्स को मिलकर भी कटआउट्स बनाते हैं बच्चे। फिर नीचे देखिए जो 88 नंबर लिखा है उस वाले चित्र में पूरा जंगल बनाया है, वेरी ट्रू, पॉपाई भी है उसमें, एब्सोल्युटली पूरा जंगल बना दिया है टू वेलकम द गेस्ट्स फॉर एन इवेंट। म्यूजिक के इंस्ट्रूमेंट्स दिख रहे हैं आपको एक चित्र में, ये सारे कटआउट्स हैं, हकीकत के इंस्ट्रूमेंट नहीं है। तो ऐसी चीजें भी आप बनवा सकते हो, ये रोल प्ले से ही होता है। तो ग्राफिक नॉवेल भी बनवा सकते हैं, आजकल तो दीक्षा ऐप में बहुत सारी ग्राफिक नॉवेल्स हमें दिख जाती हैं। फिर एथनोग्राफिक फिल्म मेकिंग एंड डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स भी हम बनवा सकते हैं। फिर कैसा समय था जिस टाइम की कहानी हम पढ़ रहे हैं, तो उस समय में कल्चरल बैकग्राउंड क्या था, सोसाइटी कैसी थी, हम चित्र दिखाकर बच्चों से आंसर्स ले सकते हैं। फिर ये हमने एक बार एक्टिविटी की थी, जब हमने ये जो ऊपर एक पॉट बना है, हमने बीड वर्क करवाया था व्हेन वी डिड इंडस वैली सिविलाइजेशन। फिर वी डिड मॉन्यूमेंट्स वंस इन स्कूल, व्हेन वी वर ट्राइंग, तो बच्चों ने सब्जियों से ये सारे मॉन्यूमेंट्स बनवाए हैं। एक तो जैसे रेनबो है वो पाइनएप्पल एंड रेड एंड ग्रीन, येलो कैप्सिकम एंड धनिया पत्ता, इन सब से बना है। एक ताजमहल जैसा दिखने वाला मॉन्यूमेंट है, वो बॉइल्ड पोटैटो आलू का बना हुआ है। फिर ये कुछ कुतुब मीनार जैसा कुछ दिख रहा है, वो लेडी फिंगर भिंडी का बना हुआ है। ऐसे ही सब चीज लाकर, ये जो लास्ट वाला एक बीच में है वो कोई हवा महल जैसा कुछ बना हुआ है, उसको बनाने के लिए लौकी का प्रयोग किया गया है। फिर ये डेजर्ट में ओएसिस पत्थर रख के बनाए हैं। ऊपर जो गार्डन दिख रहा है बिल्कुल हरा भरा, आइसक्रीम स्टिक्स एंड वो पंचोल्स के फूल बनाकर बनाया गया है। और फिर ये जो एक पोस्टर है वो हमारी पॉलिटिकल साइंस की टेक्स्ट बुक में है, जेंडर रिलीजन एंड कास्ट चैप्टर, तो वहां से बच्चों ने एक डिपिक्शन दिखाया है। फिर एनवायरनमेंट स्टडीज, ईवीएस के लिए भी हम बहुत सारे पोस्टर्स बनवाते हैं स्कूल में, रोल प्लेस करवाते हैं, इन सारी चीजों में हम आर्ट को इंटीग्रेट कर रहे हैं। इसके लिए कोई अलग चीज नहीं करनी पड़ती है, बच्चे अपने आप कर लेते हैं। हमारी जो टेक्स्ट बुक्स होती हैं और नोटबुक्स, उनको हम ब्राउन पेपर से कवर करवाते हैं,
तो कवर करवाने के बाद हम बच्चों को बोलते हैं आपको इस सब्जेक्ट के बारे में जो पसंद आए चित्र बनाए। तो ज्योग्राफी पर मैप दिख रहा है, इकोनॉमिक्स में कोई फाइनेंशियल लिटरेसी दिखा रहा है, कोई बारिश बना रहा है, कोई डायग्राम कर रहा है। यू कैन सी हाउ ब्यूटिफुली द इवन डायग्राम्स आर डन इन द नोटबुक्स। तो ये वीडियो तो मैं आपको खैर बाद में बता सकती हूँ, बट यू सी द डायग्राम्स। पर जब हम साइंस की बात करते हैं, विज्ञान, तो जब साइंस एंड आर्ट मिलाते हैं तो मैजिक ही बन जाता है, कंप्लीट मैजिक। ये देखिए, एक नॉर्मल बैटरी का सेल लेकर उसके साथ वायर लगाकर नीडल के थ्रू पास करके हम पूरा एक इलेक्ट्रिक मोटर बनवा सकते हैं। फिर हैरी पॉटर की वॉन्ड्स बनवा सकते हैं। फिर जो एक पत्ते आते हैं ना झाड़ के, उन पत्तों को लेकर हम उसको पेंटिंग से ऐसे उल्टे करेंगे तो केवल ब्लेड एंड वेन्स दिखेंगी, पीटीओल प्लांट, पार्ट्स ऑफ अ प्लांट दिख जाएंगे आपको ऐसे ही। बेकिंग सोडा का एक्सपेरिमेंट तो हर कोई करता है, बेकिंग सोडा या फिर पेप्सी कोक डाल के हर कोई वो वॉल्केनो एक्सपेरिमेंट तो करता ही करता है। आजकल तो बच्चे ड्राई आइस में पानी और माचिस डाल के कुछ करते हैं, उससे भी कुछ धुआं निकलता है। साइंटिफिक कॉन्सेप्ट के लिए ऐसी पोम्स भी आती हैं, स्कैरी शैडो, शैडो कैसे बनता है, परछाई कैसे निकलती है, उस पर भी हम दो सब्जेक्ट इंटीग्रेट भी कर सकते हैं, साइंस एंड इंग्लिश। फिर हम ऐसी वर्ड सर्च वगैरह भी दे पाते हैं बच्चों को। निमोनिक्स मतलब एक या दो अक्षर को याद रखने से पूरा पूरा शब्द या वाक्य याद रह जाएगा। तो फर्स्ट 20 एलिमेंट्स ऑफ द पीरियोडिक टेबल भी ऐसे हम लर्न कर सकते हैं बच्चों को। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट में भी एक्सपेरिमेंट के द्वारा, एक्सपेरिमेंट के माध्यम से हम काम करवा सकते हैं। रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन भी आपको दिखा रहे हैं। 1 सेकंड में अपना वीडियो पॉज करके आ ही रही हूँ। सॉरी फॉर द इंटरप्शन, रियली अपोलोजीज। पर हाँ, हम ऐसे रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन भी दिखा सकते हैं और आर्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। हम बॉडी के पार्ट्स भी आर्ट इंटीग्रेशन से करवा सकते हैं। आप देख सकते हो ये पूरा स्टमक है, गॉल ब्लैडर, पैनक्रियाज, लार्ज एंड स्मॉल इंटेस्टाइन, गॉल ब्लैडर, लिवर, ईसोफेगस। तो इसी के साथ आप सभी को खूब खूब धन्यवाद। आप यहाँ रुके, आए, इस सेशन की शोभा बढ़ाई और आपने इतने अच्छे से हमारे साथ कोऑपरेट किया, पार्टिसिपेट किया। एट द सेम टाइम आई वुड लव टू थैंक श्री तरुण कुमार सर, जॉइंट सेक्रेटरी सीबीएसई एंड फॉर्मर हेड सीबीएसई सेंटर ऑफ एक्सलेंस पटना, जिन्होंने हमारी मुलाकात करवाई।
I would love to thank Sri Rajiv Ranjan Sinha sir from Patliputra Sahoday School Complex, जिनके लिए हमने ऑफलाइन सेशंस भी किए हैं और बहुत सारे ऑनलाइन सेशंस किए हैं. इंशा रहमान मैम को भी हम बहुत धन्यवाद देंगे, जिनके संग हमने इतने सारे सेशंस ऑनलाइन ऑफलाइन किए हैं. और आप सभी पार्टिसिपेंट्स को खूब खूब धन्यवाद कि आप आज आए और इस सेशन की शोभा बढ़ाई अपने पार्टिसिपेशन से. आपको आज का सेशन कैसा लगा उसका आई वुड लव टू हियर फ्रॉम यू कि फीडबैक क्या है, क्या आपको पसंद आया, इससे आप अपने क्लासरूम्स में क्या लेकर जाएंगे. थैंक यू तो हर कोई बोलता है, वेरी नाइस भी हर कोई बोल देता है, पर आप अपने क्लासरूम में आज से क्या ले जाएंगे ये मेरे लिए बड़ी जरूरी चीज है. मैंने अपनी स्कूल से ही आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं ताकि आप अपनी स्कूल्स में इससे भी बेहतरीन काम कर पाए. Thank you to all those of you who are giving me so many good feedbacks. I am very very humbled and honored कि आप इतने अच्छे से सेशन को सुने हैं और अपने साथ स्कूल में ले जाओगे. Yes, I am looking forward to all of you using it in your classroom. इतने अच्छे से आप लोग लिख रहे हो कि आप क्लास में यूज करेंगे, आपको एग्जाम्पल्स पसंद आए. थैंक यू सो मच. मैंने सारे सब्जेक्ट्स इंटीग्रेट करने की पूरी कोशिश की है. आजकल तो दीक्षा में वो ई जादुई पिटारा भी है. अगर आप फाउंडेशनल स्टेज के टीचर हैं तो जादुई पिटारा आजकल दीक्षा में भी दिख रहा है. रोल प्ले तो मैंने वैसे गांधी जी पर भी करवाए हैं, म्यूजिकल रोल प्लेस भी करवाए हैं ऑन अकाउंट्स ऑफ फॉरेन ट्रैवलर्स, गांधी जी, इंडस वैली सिविलाइजेशन, विजयनगर एम्पायर,
अशोका डॉक्यूमेंट्री बिल्कुल बनवा सकते हैं। संस्कृत में तो आप वैसे भी सारे लोगोस दिखा सकते हैं, आप सरल भाषा संस्कृतम वो बजवा सकते हैं, गा सकते हैं। आप मूवी डायलॉग्स का ट्रांसलेशन दे सकते हैं, इंट्रोडक्शन इन संस्कृत कर सकते हैं, मम नाम ख्याति अस्ति। टूरिज्म से तो आप जैसे ज्योग्राफी में सबसे बेस्ट स्कोप है टूरिज्म का। श्रद्धा कुमारी, यदि आप संस्कृत के लिए पूछ रही हैं तो आपने वो सुना होगा, एक मूवी देखा होगा, परेश रावल वाला है वो, अक्षय कुमार एंड परेश रावल। उसमें है ये डायलॉग बड़े अच्छे हैं उसके, फिर हेरा फेरी, हेरा फेरी वाला है, फिर हेरा फेरी है कि नहीं पता नहीं, हेरा फेरी वाला, हेरा फेरी से आप वो ले सकते हैं, डायलॉग्स ले सकते हैं। और बच्चों को संस्कृत डायलॉग्स दीजिए, उनको बोलिए उसका हिंदी ओरिजिनल डायलॉग दे। एक वो डायलॉग है, हार्ट अटैक हार्ट में किडनी में होता है, हार्ट में नहीं, वो वाला एक डायलॉग है। एक वो डायलॉग है, दोस्त फेल हो जाए तो दुख हो जाता है, फर्स्ट आ जाए तो और भी ज्यादा दुख होता है। ऐसे ऐसे आप कर सकते हैं। रेनू यादव ईवीएस का तो मैंने बता ही दिया है एग्जाम्पल देकर। थ्री इडियट्स में भी बहुत बड़े अच्छे अच्छे डायलॉग हैं इस चीज के लिए, आप आसानी से संस्कृत का इंटीग्रेशन करवा सकते हैं। अब म्यूजिक के लिए भी आप बिल्कुल म्यूजिक को किसी भी सब्जेक्ट के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। किसी ने पूछा था अभी म्यूजिक के लिए, तो जैसे हमने ताल सिखा दिए तो कौन सी ताल की कितनी ही मात्राएं हैं, अब इसको हम मैथ्स के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। लय कैसे चलती है, तो बिल्कुल दिल की धड़कन की तरह, तो हम उसको साइंस के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। लाइब्रेरियन के पास तो पूरा खजाना होता है, मिनिमम बुक्स इन अ स्कूल इज 1600, और हमारी हर स्कूल में बहुत सारी पुस्तकें तो होती ही होती है। तो आप कोई भी पुस्तक उठा लीजिए, किसी ना किसी पुस्तक से किसी ना किसी सब्जेक्ट को इंटीग्रेट कर लीजिए। और सारे सब्जेक्ट, फूड का भी मैंने अपने यहाँ बताया है, अपने ही एग्जाम्पल में बताया है कैसे बेल पेपर्स, जैसे हम कहते हैं लाल पीले हरे, कैप्सिकम, पाइनएप्पल, धनिया पत्ता, भिंडी, इन सब सब्जियों से हमने कैसे आर्ट इंटीग्रेट करवाया है। नॉन फायर कुकिंग, घर से आलू प्रेशर कुक करके ले आए बच्चे, स्कूल में छिलते हैं, कैप्सिकम या शिमला मिर्च को काटना तो स्कूल में अलाउड ही होता है, तो काट कर, पाइनएप्पल भी तो हम काट के ले ही आ सकते हैं स्कूल में, स्प्राउट्स हैं, एब्सोल्युटली नो फायर कुकिंग से हम काम करते हैं स्कूल में। पपड़ी चाट बनवा सकते हैं, बिल्कुल, सैंडविचेस भी बनवा सकते हैं, स्प्राउट भेल बनवा सकते हैं, फ्रूट सैलेड बनवा सकते हैं, डोसा तो बिना फ्लेम नहीं बनेगा, नींबू पानी, लेमनेड, सोडा, ये सब चीजें हम स्कूल में बनवा सकते हैं एब्सोल्युटली। चलिए, तो इसी के साथ हम आज के सेशन को एक विराम देते हैं, फिर उम्मीद रखते हैं कि हम जल्द ही मिलेंगे एक नए सेशन में। और आप सभी की इतने ही अच्छे उत्साह के साथ आप सब पार्टिसिपेट करोगे और बड़ा मजा हम उठाएंगे एक दूसरे के साथ। शेयरिंग शेयरिंग इज ओनली वन थिंग दैट वर्क्स इन आवर एजुकेशन सिस्टम। तो चलिए,
आप सभी को धन्यवाद। पाटलिपुत्र सहोदय स्कूल कॉम्प्लेक्स, राजीव रंजन सिन्हा सर, इंशा रहमान मैम को हम धन्यवाद देते हैं, और साथ ही में आप सभी को गुड़ी पाड़वा, चैत्री नवरात्रि और रमजान ईद की शुभकामना देते हैं। नमस्कार।